आज हम बनाएंगे नॉर्थ इंडिया की ट्रेडिशनल डिश फिरनी। इसके लिए सबसे पहले कढ़ाई में दूध डालकर इसे गर्म होने दें। फिर इसमें चावल का आटा डालकर इसे अच्छी तरीके से मिक्स करें सो दैट इसमें कोई लम्प्स ना रह जाए। अब इसमें शुगर पाउडर डालकर इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। फिर इसमें इलायची पाउडर, चॉप्ड नट्स, सैफरन सिरप डालकर इसे थिक क्रीमी मिक्सचर तक होने तक पकाएं। फिर इसे चूल्हे से उतार लें। थोड़ी देर बाद इसमें हम गुलाब जल डालकर इसे मिक्स कर लें और फ्रिज में डाल दें। फिर ठंडा होने के बाद इसे गार्निश कर चिल्ड सर्व करें।